गाइस मैंने हेवेल्स का HD1903 1200 वॉट का पावरफुल हेयर ड्रायर ऑर्डर किया था। इसमें आपको हीट का दो फंक्शन मिलता है, हाई एंड मीडियम। सबसे बड़ी बात है, और इसका आपका क्या होता है ना, बालों को ओवर प्रोटेक्शन भी करता है। दैट मीन्स इससे आपका बाल डैमेज नहीं होगा। मैंने हेयर ड्राई करने के बाद फील किया था कि मेरा हेयर जो है बहुत सॉफ्ट लग रहा था। बहुत सारे हेयर ड्राई ऐसा है कि आप उसको अगर करते हैं तो आपका हेयर जो है हार्ड हो जाता है, लेकिन इसमें ऐसा नहीं था। मैं मीडियम पे यूज़ करना प्रेफर करता हूँ। मैंने पिंक कलर का ऑर्डर किया था और ये आपका 2